Okay, so I welcome you to the classes for CMT program. You must be aware that when we talk about investing in markets, the first question is why should we invest? And I think uska ekdam straight shortcut jawab hai. Number one, to plan for retirement. Number two, to meet our aspirational goals. And number three, to act as an inflation hedge. Every family does this. They have to invest to plan for their retirement, to meet their aspirational goals, and to beat what? Inflation. Theek hai na? Now, where should you invest? We invest in different asset classes. The various asset classes are fixed income. Fixed income mein main ek bar bank deposit or bonds, debentures sab include kar raha hu. Then we invest in equities, we invest in real estate, we invest in commodities. If we boil down to these four, because these are the ones which retail people would know of: equity, fixed income, real estate and commodities. Of course, currency is considered to be a different market. One can also trade in currencies. Now, in some markets mein, when we invest, our whole purpose is to make money. And in order to make money, paisa kamane ke liye, we have to develop a point of view ki whether we believe the price is going to rise or the price is going to fall or the price is going to be very, very volatile, we don't know which side, or the price is going to be non-volatile, it will stay where it is. Char view hai. Number one, bullish. Number two, bearish. Number three, volatile. Number four, non-volatile. Okay, so of course, bullish may be, we can say extremely bullish, moderately bullish, bearish may extremely bearish, moderately bearish, volatile may extremely volatile, moderately volatile, and so on. Okay? In the markets, there are products designed for you to trade using any particular view. Jo bhi view hai, uske basis pe aap trade kar sakte ho. To uske liye aapko wo jo tools hai bazaar mein, uska awareness hona chahiye. If you don't know the tools, how do you trade? Okay, so we can trade using shares, we can trade using futures, we can trade using options, we can trade using financial swaps, we can trade using forward contracts. These are the various tools. Which tool should be used when? Of course, that requires knowledge. And number two, more important than the tool is the point of view. How do you develop the point of view? मतलब वो पता कैसे चला कि बुलिश है या बेरिश है? माने सबसे इंपॉर्टेंट, फर्स्ट क्लास टू लास्ट क्लास इज द पॉइंट ऑफ व्यू. इफ आई एम अ रिसर्च एनालिस्ट, व्हाट एम आई डूइंग? आई एम कलेक्टिंग अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन, एंड इन्फॉर्मेशन को मैं एनालाइज कर रहा हूँ, इंटरप्रेट कर रहा हूँ फॉर द पर्पज ऑफ डिसाइडिंग वेदर टू बाय और सेल. ठीक है, ये जो एनालिसिस करना है इन्फॉर्मेशन का, वो तीन तरह से किया जा सकता है. वन इज फंडामेंटल, second is technical, the third is quantitative or statistical. Fundamental, technical and statistical. Fundamental involves valuation. Find out the intrinsic value of a asset. And then compare that with the price and then decide whether to go long or short. It relies heavily on financial statements, PL account, balance sheet. And one has to make projections with the help of that. The Warren Buffett style of investing, picking up the multi-baggers, investing right now in a small cap company which is in nobody's limelight, and you have studied the company very well and you invest money in that company and then wait for 10, 15, 20, 25 years and perhaps it can give you, if I say a percentage, 20,000 percentage return. Yes, that's possible in that span of time, 10-15 saal. So that's one style of investing. This style of investing gained prominence somewhere around 1950s and 60s. In fact, aap logo ko pata nahi hoga, 1935-38 kareeb, uske pehle insider trading was legal in US. Yani koi andar ke khabar ke basis pe trade kar raha hai, allowed hai. That used to be the state, and we people would feel surprised ki that was the state of the market at that time.
उसके बाद जाके रूल्स बना, रेगुलेशंस बना कि नो देर शुड बी अ लेवल प्लेइंग फील्ड एंड एवरीबडी शुड स्टडी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स एंड दिस एंड दैट इकोनॉमी एंड वैल्यू द स्टॉक. एंड देन व्हाट हैपेंड, पीपल हु बिलोंग टू द साइंस बैकग्राउंड, जो इंजीनियरिंग है, फिजिक्स वाले पीपल है, सो दे आर ऑब्वियसली इंचांटेड विद अ लॉट ऑफ मॉलिक्यूलर एटमिस्टिक बिहेवियर, रैंडम बिहेवियर ऑफ पार्टिकल्स. सो दे फेल्ट दैट जिस तरह पार्टिकल्स मूव करते हैं ना एक मैटर में, वैसे ही शेयर प्राइसेस मूव करते हैं रियल लाइफ में. ये तो अपना सबका पढ़ा हो, ब्राउनियन मोशन. ओके, द पार्टिकल्स मूव इन अ ज़िगज़ैग मैनर, इट्स रैंडम. तो शेयर प्राइस भी शायद बाजार में रैंडम मैनर में मूव कर रहे हैं, सच दैट देर इज नो पैटर्न एंड नोबडी हैज द अबिलिटी टू प्रेडिक्ट द नेक्स्ट मूवमेंट. तो थियरी इमर्ज्ड बाय द नेम ऑफ एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, EMH. एंड दैट थियरी सेज दैट नो मैटर यू स्टडी विच एवर एनालिसिस, फंडामेंटल, टेक्निकल, क्वांटिटेटिव, यू विल नॉट बी एबल टू फोरकास्ट. एंड देयरफॉर व्हाट यू शुड डू, इन्वेस्ट इन अ डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो, लार्ज नंबर ऑफ स्टॉक्स एंड होल्ड ऑन टू देम. ट्राई टू नॉट चर्न द स्टॉक्स अ लॉट, सेव ट्रांजैक्शन कॉस्ट, एक्सपेक्ट अ नॉर्मल रिटर्न, एक्सपेक्ट अ नॉर्मल रिटर्न. नॉर्मल, नॉर्मल का मतलब रिटर्न इक्विवेलेंट टू द रिस्क दैट यू हैव टेकन. नॉर्मल माने कोई 18%, 12%, 11% नहीं है, जितना आपने रिस्क लिया उसके हिसाब से रिटर्न. Many people who believe that no, markets are not efficient. There are techniques by which it is possible to forecast what will happen, whether share price will rise or share price will fall. They put in their brains and efforts and they showed times and again that no, it is possible to earn supernormal return. Fundamental said that, technical said that, the quant people said that. So there were a number of studies which showed that perhaps EMH ke upar question mark hai. Okay? And therefore these studies became important. So fundamental became very popular in the 1950s and 60s by the work of Benjamin Graham and all that. They came out with different models and all that stuff. But technical analysis, which means the study of past prices, charts, that has its roots perhaps 1,000 years back. If I'm saying 1,000 years back, you understand in which century I'm going. It is claimed to have started somewhere in Japan by some Japanese rice merchant who was trading rice, and he felt that there's some pattern by which rice prices are moving. And he plotted those patterns. The market used to open, the opening price, the closing price, the lowest price, the highest price. And he found that some plottings could be done and some patterns could be emerged. However, technical did not gain prominence, and the reason for not gaining prominence is that these engineers, the scientists who were there, if they believe in technicals, iska matlab prices do not move randomly. Prices are non-random, and if prices are non-random, EMH breaks down. Brownian motion and all that cannot be applied. So in that case, nobody was ready to accept technical. Then there was a person called Charles Dow, after which we have the Dow Jones Industrial Average in US, DJIA, जैसे यहाँ Sensex है, which is the most popular index. तो Dow Jones Industrial Average वो Dow के पीछे है, and Dow actually gave more logical framework to those works of Japanese rice merchants. There were two averages in US at that time. One was a transportation average, railroad companies का, and the other was a production average, industrial average. तो एक industrial average था कितना production हो रहा है economy में, और एक transportation average था कि rail से कितना माल जा रहा है. And he said that अगर दोनों का दोनों averages ऊपर जा रहे हैं, industrial average भी ऊपर जा रहा है और transportation average भी ऊपर जा रहा है, तो industrial activity ज़्यादा हो रहा है और plus वो माल जा रहा है, इसका मतलब commercial activity हो रहा है, इसका मतलब the economy is doing well. We don't need to look at this, that, वगैरह वगैरह. The fact that these two averages are up, that goes to show that the economy is buoyant. And he came out with the definition of technical analysis, trends and all that. वो सारे चीज़ का outcome में आया. इधर नहीं, पीछे, थोड़ा पीछे. तो he came out with all the rules of technical analysis. And then it was formalized. So this association, MTA, this association of technical was formed in the 60s. And from there, technical became an accepted discipline. And from there, 1970s,
technical analysis has been accepted like anything, especially in the commodity and currency market. Because why? Commodities and currencies do not have future cash flows. Stocks buy karenge, to future mein dividend hai. Commodities buy karenge, future mein kya hai? Kuch nahi. Currency buy karenge, future mein kya hai? Kuch nahi. To aap stocks ko to valuation kar doge na, present value of future cash flows, DCF. But commodities and currencies ka you can't apply valuation. To wahan pe, especially technical is more relevant and more prevalent and more popular. Commodities mein, currencies mein. Stocks mein bhi hai. But khaskar commodities, currencies mein. And commodity currency market is multiple times the stock market. Let's acknowledge. Okay, there is no doubt about it. We Indians are more enchanted with stocks and stock market, but commodities and currencies market are bigger. So this is like just telling, sharing you with the history of technical, that you should not feel that technical is recent and fundamental is more longer history. No. Technical has a much longer history, but much shorter acceptance. Much longer history, but a shorter acceptance. Fundamental has a greater history of acceptance, say 60 years. And technical, say 30 years, 30, 35 years. Right now, the young people who are doing engineering, who are doing CFA, who are doing CA, who are doing FRM, okay, who are fascinated with markets from their childhood days, who must have seen, okay, stocks on the screen and all that, they tend to have a passion. That passion is something which cannot be forcibly created. Okay, but if somebody doesn't have passion, you force him, there ko interest aana chahiye, he will not have an interest. But there's an inbuilt fashion that, yeah, I can make my career via trading. Via trading. But this statement, you can make your career via trading, is true. However, it is obviously involving a lot of effort and disciplined effort. You have to put in a lot of effort to develop a system for the purpose of trading. So technical analysis jo hai, usme wo system development pe focus hai, system development. Fundamental pe system development pe focus nahi hai. Now when I'm saying trading system, what do I mean? Cheez samajhna. Aur ye samjhe to bahut jyada better rahega future ke liye. काश अपने बहुत ज़्यादा स्टडी करके कोई लॉजिक फाइंड आउट करे जिस लॉजिक के बेसिस पे ट्रेड करना चाहिए. वी स्टडी अ लॉट, वी लुक एट यूट्यूब वीडियोस, वी डू क्लासेस, वी रीड बुक्स, वी रीड आर्टिकल्स, वी डू आवर ओन स्टडी एंड वी कम आउट विथ सच एंड सच लॉजिक जिससे कि ट्रेडिंग करने से सर मेरे को लगता है फ़ायदा होगा. मैं एकदम सॉलिडली कॉशियस हूँ. आप उस पर्टिकुलर लॉजिक का बैक टेस्टिंग करो. बैक टेस्टिंग यानी अगर वो लॉजिक आपने लास्ट 5 साल 10 साल 15 साल में यूज़ किया होता पीछे, तो आपको कितना फ़ायदा होता. दैट्स वेरी इजी, इजी स्टेटिस्टिकल एक्सरसाइज है. बहुत बाजार में सॉफ्टवेयर्स है. यू फीड इन योर लॉजिक एंड दे विल गिव यू द रिजल्ट कि व्हाट वुड हैव हैपेंड इन द लास्ट 15 ईयर्स अगर आपने वो लॉजिक से ट्रेडिंग किया होता. तो नंबर वन आपका लॉजिक स्ट्रांग है, नंबर टू आपका बैक टेस्टिंग हो गया है. उसके बाद एक प्रोग्रामर को हायर करो या फिर कोडिंग सीखो. ओके, एंड डेवलप एन एल्गो फॉर इट. एल्गो मतलब ऑटोमेटेड ट्रेडिंग. तो एल्गो जो मशीन है वो खुद ही ट्रेड डिटेक्ट करेगा, वो खुद ही ट्रेड एग्जीक्यूट करेगा. ओके, ट्रेड जेनरेशन, ट्रेड डिटेक्शन, ट्रेड एग्जीक्यूशन, ऑल बाय द मशीन, ऑटोमेटेड. एंड यू हैव टू डू नथिंग. यू हैव टू डू नथिंग. आपको बीच में डिसाइड नहीं करना है बाई करना है कि सेल करना है, बिकॉज आपने अपना ब्रेन लगा दिया ना लॉजिक में. अब बैठ के तुम मत डिसाइड करो. Because the moment you start deciding, psychology comes into play. You will be afraid about the fact that Gujarat ka election results aaya aur subah pehle market jo hai wo 300 point down ho gaya. Theek hai, tum to wo 5 ya 10 minute mein apna logical strategy ko kaat dega dar ke aur uske baad jaake reverse bar ke 400 point upar. You lose your money. Why? Because of the psychological factors. So detach the psychological factors, play with other psychological factors. The fact that people are applying their psychology and therefore patterns are formed, and therefore we will develop logic to study those patterns, to code them into an algo and to set the trading system. So trading system ka matlab hua, we are not wanting to apply our gut feeling. We are wanting logic to dictate that. Usme bhi algo ho to badhiya. Because agar tum bolega sir algo nahi hai, par hum kasam khate hain, hum logic ke basis pe karenge, wo kasam hota nahi hai fulfill. ठीक है. तो एक्सेप्शंस कम आउट व्हेन यू सिट इन द फ्रंट ऑफ द स्क्रीन.
So that is a very, very healthy thing that can be done with the help of technical analysis. People say that technical jo hai, perhaps short term ke liye hai, aur fundamental jo hai, long term ke liye hai. Aisa zaruri nahi hai. Technical jo hai, wo bhi long term ke liye ho sakta hai. However, अगर आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट भी करना है, आप टेक्निकल के बेसिस पे करो, पर बीच बीच में थोड़ा सा चर्निंग करना पड़ेगा, और वो चर्निंग जो करेंगे पोर्टफोलियो का, वो अपने अपने गट फीलिंग से नहीं करेंगे, लॉजिक से करेंगे, और वो लॉजिक कौन करेगा? एल्गो करेगा. ठीक है? तो इमेजिन गाड़ी का रेस हो रहा है और बहुत लंबा रेस है और अपने गाड़ी को चला रहे हैं, अपने कौन सा गाड़ी चुनेंगे? जो सबसे फास्ट चलता है, जो सबसे बेस्ट गाड़ी है, उसको चुनने का आप में पैरामीटर्स आना चाहिए. उसके अलावा यू विल ड्राइव द कार और अ मशीन विल ड्राइव द कार. इफ़ आई एम सेइंग ट्रेडिंग सिस्टम, तो दैट मशीन नीड्स टू नो व्हेन टू पुट द कार इन विच गियर एंड ऑल दैट टू ड्राइव. बीच में एक माइलस्टोन आएगा जहाँ पे गाड़ी का चक्का बदलना पड़ेगा या कुछ और करना पड़ेगा, परहैप्स गाड़ी शिफ्ट करना पड़ेगा, वो ऑप्शन है. तो ये जो चीज़ मैंने बोला, ये सेम चीज़ तो ट्रेडिंग में करना है. फ्राइडे ख़त्म हुआ, फ्राइडे 3 बजे 3:15 बजे आपका एल्गो चालू हुआ, ग्रीन बटन. उसके बेसिस पे पोर्टफोलियो बना 40 स्टॉक्स का, मोमेंटम स्टॉक्स जो तेजी से भागेंगे. ठीक है? तो मंडे टू फ्राइडे आप कुछ नहीं कर रहे हो. हाँ, कर रहे हो क्या? आप नया नया एल्गोज डिस्कवर करने ब्रेन लगा रहे हो. यू आर अप्लाइंग योर ब्रेन्स टू डिस्कवर न्यू एल्गोज. और वापस से फ्राइडे आया 3:15 बजे, फिर से एल्गो का ग्रीन बटन चालू. और एल्गो क्या करेगा? जो स्टॉक्स था उनको चेक करेगा कि इनमें तेजी है क्या, या इनमें चक्का चेंज करने का जरूरत है, माने इनको थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करें या इंक्रीज करें, या दूसरा गाड़ी में शिफ्ट करें, दूसरा स्टॉक में शिफ्ट करें. और फिर से एल्गो हुआ, वापस नेक्स्ट वीक. यू कैन डू इट एवरी डे. एल्गो बेस्ड ऑन डेली ट्रेडिंग, एल्गो बेस्ड ऑन वीकली ट्रेडिंग, एल्गो बेस्ड ऑन मंथली ट्रेडिंग, एल्गो बेस्ड ऑन क्वार्टरली ट्रेडिंग, एल्गो बेस्ड ऑन इंट्राडे ट्रेडिंग. ओके, डिपेंड्स व्हाट वर्क्स व्हेन एंड व्हाट सूट्स योर एपेटाइट. रिटेल इंडिविजुअल्स आज के डेट पे मेहनत करके भी मार्केट में जनरली पैसा कमा नहीं सकते. 99.99% नहीं कमा सकता है, बिकॉज दे आर फाइटिंग विथ मशीन्स एंड दे डोंट नो दे आर फाइटिंग विथ मशीन्स. ओके, मशीन्स एक एक ह्यूमन बिहेवियर को समझ के ट्रेडिंग मार रहे हैं और आपका सौदा कटवा दे रहे लॉस पे. तो इफ यू आर नॉट इक्विप्ड विथ इट, तो इट इज नॉट पॉसिबल. ये जो कोर्स है सीएमटी, देर आर अदर पैरेलल कोर्सेज इन द मार्केट टू सीएमटी एंड आई वाज स्टडिंग देम, बट आई फाउंड दैट द अप्रोच ऑफ दिस कोर्स इज ऑन 4 major elements इन द कोर्स. 1 इज बिहेवियरल फाइनेंस, लोगों का साइकोलॉजी पढ़ना है, बिकॉज आफ्टर ऑल ह्यूमन बींग्स आर ट्रेडिंग एंड ह्यूमन बींग्स इन ऑल एरियाज ऑफ लाइफ आर गोइंग टू बी अफेक्टेड बाय वॉट? सेंटिमेंट्स, by psychology. They don't have too much calculator power. They are going to have cognitive biases. They are going to use fear and greed for the purpose of trading. Har bar log baat karte hai ki sab bubble banta hai market mein, to kya next time logo ko yaad nahi rehta bubble banega? Nahi yaad rehta hai, because the same human beings, theek hai, to who feel that abhi the bazaar 10,800 mein hai, so in that case they will feel that nahi yaar aur upar jayega, abhi to dekh Modi kya kya karega, ye karega wo karega. और मैं बोलता हूँ, इसको वो बोलता है, इसको वो बोलता है, इसको बात फैलता है, इमोशंस फीड इमोशंस. ठीक है? तो एंड सच दैट वंस अगेन अ बबल इज फॉर्म्ड. आई एम नॉट सेइंग दैट 10,800 वाला बबल है. ठीक है? तो अवर कोर्स इज देयर टू टीच अस दैट, बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज दैट वो जो 4-5-7 साल में जो साइकिल बनता है और जो मिस्टेक्स होता है, वो जिंदगी भर से रिपीट हुआ है और रिपीट होता रहेगा. द पॉइंट इज यू अंडरस्टैंड दैट साइकिल एंड यू देन सेट एल्गोस एंड यू देन प्ले विद द साइकिल्स. ठीक है? दैट्स व्हाट टेक्निकली इज ऑल अबाउट. तो फर्स्ट फोकस है बिहेवियरल फाइनेंस पे, सेकंड फोकस है चार्ट्स पे, विजुअल ट्रेडिंग, टेक्निकली इज कॉल्ड विजुअल ट्रेडिंग, चार्ट्स को देख के. थर्ड इज मार्केट इंडिकेटर्स, कुछ इंडिकेटर्स है जिसके हेल्प से अपने समझ पाते क्या करना है क्या नहीं. एंड द फोर्थ इज ट्रेडिंग सिस्टम. ओके, डेवलपिंग ट्रेडिंग सिस्टम. ओके, नॉट माने होता है ना, देयर इज अ वर्ड कॉल्ड पैरालिसिस बाय एनालिसिस. If you do too much of analysis, you'll get paralyzed. चल ये भी कर लेते हैं, ये भी देख लेते हैं, MACD, stochastic, RSI, moving average, 26 day, 5 day, 7 day. If you do so much of things now, you will ultimately jol down to nothing. So we do understand the same, but that does not mean that we should not know them.
वी शुड लुक एट वॉट ईच ऑफ देम कन्वे इन विच मार्केट विच वन वर्क्स बेटर, ठीक है, एंड देन डेवलप अ ट्रेडिंग सिस्टम टू ट्रेड इन डिफरेंट मार्केट्स यूजिंग दोज पर्टिकुलर टूल्स, ठीक है। तो चार चीज़ें फोकस है, बिहेवियरल फाइनेंस साइकोलॉजी का स्टडी, नंबर टू चार्ट्स, नंबर थ्री इंडिकेटर्स, एंड नंबर फोर वॉट ट्रेडिंग सिस्टम। फर्स्ट लेवल एंड सेकेंड लेवल मल्टीपल चॉइस एग्जाम है, जैसे फर्स्ट लेवल एग्जाम में देर आर 120 क्वेश्चंस, फोर ऑप्शंस ईच, टू आवर्स 15 मिनट्स का एग्जाम है, 120 क्वेश्चंस, फोर ऑप्शंस ईच, ठीक है। तो सेकेंड लेवल मल्टीपल चॉइस है, थर्ड लेवल पार्टली मल्टीपल चॉइस है, पार्टली रिटन है। दे आर ट्राइंग टू से दैट टेक्निकल एनालिस्ट इज नॉट जस्ट एन एनालिस्ट, ही इज एक्चुअली अ पोर्टफोलियो मैनेजर, ही कैन मैनेज पोर्टफोलियो ऑफ क्लाइंट्स एक्टिवली वो पोर्टफोलियो मैनेज कर सकते हैं। आज मैं क्लास के बाद आप लोग के नंबर पर एक व्हाट्सएप भेजूंगा, उसमें देर इज अ राइट अप अबाउट एन IIT ग्रेजुएट हु इज राइट नाउ से 47 ईयर्स ओल्ड एंड हु इज इन द लास्ट 1.5 ईयर्स ही हैज़ डेवलप्ड 3 पोर्टफोलियोज, ही इज मैनेजिंग पोर्टफोलियो फॉर अदर्स जनरेटिंग 85-90% रिटर्न। तो 85-90% रिटर्न इज डबलिंग ऑफ वेल्थ इन 1 ईयर टाइम, ठीक है। तो एंड डूइंग सो इन 1.5 ईयर टाइम होराइजन इज अ बिग थिंग, ओके। द पॉइंट इज नॉट अबाउट द टूल्स ही स्पीकिंग अबाउट, वो टूल्स बोलेगा भी नहीं, जो आदमी मेच्योर्ड है वो टूल्स कम बोलता है, वो थीम ज़्यादा बोलते हैं, ठीक है। तो स्पोकन सम थीम्स रिगार्डिंग हाउ ही इमर्ज्ड, ही वॉज अ ब्रोकर, ही सॉ डिफरेंट साइकिल, द हर्षद मेहता स्कैम, केतन पारेख स्कैम, द 2008 क्राइसिस, ठीक है। तो एंड देन हाउ ही स्टार्टेड ट्रेडिंग, हाउ ही स्टार्टेड यूजिंग टेक्निकल एनालिसिस, एंड वॉट इज फंडामेंटली दैट ही इज डूइंग, ओके, मतलब टेक्निकल को कैसे यूज कर रहे हैं। अपने कोर्स में क्वान्टिटेटिव एनालिसिस भी शामिल है, यानी स्टेटिस्टिक्स को यूज करके मीन प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन एंड ऑल दैट को यूज करके कैसे अपने ट्रेड कर सकते हैं, टेक्निकल को इम्प्रूव कर सकते हैं, वो भी है। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो अपने कोर्स में है वो है डिसिप्लिन एंड मनी मैनेजमेंट एंड रिस्क मैनेजमेंट। डिसिप्लिन, मनी मैनेजमेंट एंड रिस्क मैनेजमेंट टू मैनी मैनी ईयर्स साउंड्स टू बी डायलॉग्स, ज्ञान दे रहे, दे आर नॉट डायलॉग्स, दे आर एक्चुअल थिंग्स विच मैटर विच कॉज अ डिफरेंस बिटवीन सक्सेस एंड फेलियर। जैसे मैंने बहुत बढ़िया स्ट्रैटेजी निकाला, तुम सेटिस्फाई हो जाएगा, सर आपने बैक टेस्ट भी कर लिया, आपने ये भी कर लिया, आपने वो भी कर लिया, एकदम परफेक्ट है, चलिए सर ट्रेड करें। कितने स्टॉक में? एक स्टॉक में नहीं, पोर्टफोलियो में। क्योंकि टेक्निकल इज एट द एंड ऑफ द डे एन आर्ट, इट इज़ नॉट अ साइंस। आपने जो भी बोल रहे हैं इंडिकेटर्स वगैरह, वो फेल हो सकता है और आपको पता है वो फेल हो सकता है, और आपको डे वन से पता लगाना है वो फेल हो सकता है। तो इन दैट केस आप जब एक सौदा एंटर कर रहे हो तो एंटर करने के पहले रुको, पहले बात करो एग्जिट कब करोगे। और मैं ये बोल रहा हूं ना फर्स्ट क्लास में, लास्ट क्लास में भी यही बोलूंगा, बिकॉज इट इज सो डिफिकल्ट टू गेट दिस इनटू द हेड ऑफ पीपल। आप जब सौदा एंटर कर रहे हो, उस एंटर करने के पहले आपको सोचना है एग्जिट कब करोगे। अगर जो आपने सोचा था एक्सपेक्टेशन वो हो गया तो इस पॉइंट पे एग्जिट करेंगे, काश प्रॉफिट कमती नहीं हो जाए, पूरा निचोड़ पाए प्रॉफिट। और अगर जो मैंने सोचा वो नहीं हुआ, बिकॉज इट्स एन आर्ट, तो इन दैट केस एग्जिट कहां पे करेंगे जिससे कि लॉस लिमिटेड हो। द रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो इज वेरी हाई, रिवॉर्ड टू रिस्क रेशियो इज 1.5-1.8 टाइम्स। सो इफ आई डू इट 1000 टाइम्स, आई एम ऑन एन एवरेज विनिंग मोर ना, एंड लूजिंग व्हाट, लेस। नोबडी सेइंग वी कांट लूज, वी कैन लूज, टेक्निकल इज नॉट क्लेमिंग, बट टेक्निकल इतना डिसिप्लिन्ड है, वो ये बता रहा है एंटर करने के पहले आपको कहां पे निकल जाना है, ओके, वेयर वुड यू स्टॉप लॉस, वेयर वुड यू एग्जिट। एग्जिट इज मोर इंपॉर्टेंट देन एंट्री, ठीक है। तो वो फोकस है टेक्निकल एनालिसिस का, और जो टेक्निकल एनालिस्ट ऐसा नहीं करेगा वो पैसा गंवा के छोड़ेगा, ही विल लूज मनी, ठीक है। तो सो मैंने बीच में बोलते समय जनरली ट्राई किया कि मैं अवॉइड करूं अ नंबर ऑफ जागन्स एंड ऑल दैट, बिकॉज अ नंबर ऑफ पीपल आर सिटिंग ओवर हियर, सम पीपल ओवर हियर आर इनटू सीए फाइनल, सम पीपल हैव क्लियर्ड द सीएफए L1, सम पीपल हैव नो knowledge of stock markets at all, ठीक है। तो some are in CFA level 3, those who will be watching videos of these classes in our direct to home mode, they will be perhaps more qualified. So one has to understand that जब बैठे हैं तो in that case अगर कोई चीज़ आता है by chance, तब भी उसको सुनने में focus करें, and
मेरा टीचिंग स्टाइल ऐसा होता है कि यू डोंट फील दैट आई एम डूइंग सम टाइम पास एट ऑल इन क्लास. ठीक है, तो इट्स ऑलवेज गुड टू हियर इवन थिंग्स दैट यू नो ऑफ इन अ मच मोर सिस्टमैटिक मैनर. ठीक है ना. ऑफ कोर्स कुछ लोग अगर एकदम बेसिक्स भी नहीं आता उनको, तो वी विल आफ्टर द क्लास टॉक टू देम रिगार्डिंग कुछ बेसिक क्लासेज ऑफ स्टॉक्स एंड ऑल दैट उनको शेयर करेंगे जो वो लोग करके आ सकते हैं. तो यू हैव टू वर्क हार्ड मोर. नाउ वी विल बी शेयरिंग विथ यू टू मॉड्यूल्स ऑन सी एम टी. वन मॉड्यूल इज द वन विच इज गिवन टू यू. ठीक है, एक बुक आपको दिया गया है. दिस इज द बुक इन विच द राइटअप इज गिवन. ठीक है, तो एंड द सेकेंड बुक शैल बी अ बुक ऑफ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस. ओके, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस. रिमेंबर माई थीम विल बी टू फोल्ड. नंबर वन, पासिंग द सी एम टी एग्जाम, नो डाउट. वाई शुडंट वी पास? वी शुड पास. एंड द सेकेंड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट टू डेवलप दैट कॉन्फिडेंस एंड डिसिप्लिन टू ट्रेड एंड अर्न. टू ट्रेड एंड अर्न, आई सेड कॉन्फिडेंस एंड डिसिप्लिन. द सेकेंड वर्ड वॉज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. डिसिप्लिन रिक्वायर्स एग्जिटिंग और डिसाइडिंग वेन टू एग्जिट बिफोर एंटरिंग. ओके, तो जब भी तुम ट्रेड करो अपने मन से पूछ के बाद में बोलना, क्या तुमने एंटर करते समय एग्जिट का डिसाइड किया था क्या? ठीक है, तो और तुमने नहीं डिसाइड किया था तो यू आर नॉट फॉलोइंग द फर्स्ट स्टेप एट ऑल. ठीक है, तो अभी तक खैर चालू ही नहीं किया तरीका, बट देन दैट्स द फिलोसफी. यू कैन सी ओवर हियर देयर आर 35 चैप्टर्स. देयर आर 35 चैप्टर्स इन द करिकुलम इफ यू ओपन द बुक. इट्स अ ह्यूज सिलेबस. इसलिए मैंने डिसाइड किया कि मैं डिक्टेटेड पैटर्न में नहीं जाऊंगा, विच मीन्स आई विल नॉट डिक्टेट अनलेस और अंटिल समवेयर आई फील दैट एकदम इम्प्रॉम्प्टू डिक्टेट करने का मन कर रहा है कोई चीज़ तो अलग बात है. वरना अगर मेरे को लगा भी कि आई शुड समराइज द चैप्टर, तो आई विल फाइंड टाइम एंड समराइज इट परहैप्स इन ऑडियो. ठीक है, एक ऑडियो समरी भेज दूंगा. ठीक है, या कुछ चार्ट शेयर कर लूंगा आपसे, तो इट विल बी वेरी इंटरैक्टिव. विल have a broadcasting list in our CMT group. So we will keep on sharing a lot of insights with you. ठीक है, तो apart from this, but you will have to study from this book. अपने में से अगर कोई भी जन by chance decide करता है कि CMT नहीं करना है, मेरे को तब भी technical सीखना है, of course वो ऐसा कर सकता है, but फिर भी मैं उसको recommend करूँगा कि वो book को refer करे, because we are educationist. And anybody who's saying you that education से कोई मतलब नहीं है शेयर मार्केट में, गलत बोल रहा है. हाँ, कोई ये बोलता है केवल एडुकेशन बुक पढ़ के आप मार्केट में कुछ कर लोगे, वो भी गलत बोल रहा है. ठीक है, तो अपने इनहेरेंट एडवांटेज है कि अपने एडुकेशनिस्ट हैं, अपने एक प्रैक्टिकल चीज पढ़ रहे हैं विथ एन एडुकेशनल बैकअप एंड विथ गुड गाइडेंस. वी नीड टू लेवरेज अपॉन द सेम. ठीक है, तो वो लेवरेजिंग अपना होना चाहिए. सो वी आर गोइंग टू स्टडी एज पर द करिकुलम ऑफ टेक्निकल, एंड ऑब्वियसली depending upon the pace of our journey, we will decide in between to pitch in some live classes if required during market hours. ठीक है, तो and practicing the same during market hours. Plus, we will also be looking at the back testing of strategies that we will discuss in between. कि अगर कोई strategy discuss की है कि सर ये trading system बन गया, कि हाँ बन गया, चलो इसको back test करते हैं. तो back testing will occur in class itself. You will find कि back testing कैसे होगा. If you do not have a brokerage account, if you have not traded, and if you do not have a brokerage account, we strictly recommend that you open a brokerage account with Zerodha. ठीक है, Zerodha. Zerodha एक discount brokerage house है जो सबसे best आज के date में retail individuals लोग के लिए. Okay, transparency, all tools freely available, no charges, सबसे lowest fees, best service. ठीक है, तो बिकॉज न्यू स्टार्टअप्स ने क्रिएट किया ये, इट इज़ नॉट एज ओल्ड ट्रांसलूसेंट सिस्टम जहाँ पे क्लाइंट को एक्सप्लॉइट करते रहते हैं एंड ऑल दैट. तो आई थिंक Zerodha इज द बेस्ट. मेरा कोई वेस्टेड इंटरेस्ट Zerodha में है नहीं, लिंक है नहीं. ठीक है, तो आप कहीं और पे भी कर सकते हो, बट मैंने जो देखा जो बेस्ट है वो आपसे शेयर कर रहा हूँ. ठीक है, तो एंड आई थिंक अकाउंट खोलने में तो कुछ जाता ही नहीं है, तो आई थिंक अकाउंट खुलवा लेना चाहिए, एंड जिससे कि एक इंटरेस्ट आ जाए. तो इन दैट केस इवन इफ 10,000 या 20,000 रुपये आप अकाउंट में डालते हो एंड यू स्टार्ट ट्रेडिंग 5 shares, 2 shares, 3 shares, अगर पोर्टफोलियो बनाएंगे अपने 25 कंपनीज का, तो दो दो शेयर तो बाई कर ही सकते हैं. शर्म क्या है, सीखने बैठे हैं ना, समझ गया. तो एज लो एज दैट अमाउंट के साथ यू कैन जस्ट इन्वॉल्व एक्टिविज्म. बट देन ये सब तब चालू हो जब अपने कुछ ना कुछ कंप्लीट कर लें. मतलब आप मन से चालू नहीं कर दो आज टेक्निकल, अभी तो कुछ किए नहीं ना,
यू हैव टू वेट फॉर इट, बट आप अकाउंट खोलने का सिलसिला चालू कर सकते हो. मेरे ख्याल से वो एक एक्टिविज्म रहेगा, बिकॉज मैं जब यूज़ करूँगा बैक टेस्टिंग एंड ऑल दैट, तो मैं ज़रोदा का प्लेटफॉर्म यूज़ करूँगा, तो आपको ही बंद करेगा घर पे कि हाँ आप वापस से वो चेक करते, तो फिर आप वहाँ हैंडीकैप्ड हो जाओगे ना. ठीक है, तो मैंने एक पर्टिकुलर अकाउंट टीचिंग पर्पस के लिए ज़रोदा में खोल के रखा है, जिससे कि मैं स्टॉक्स बाई सेल भी कर सकूँ कभी अगर लाइव क्लासेज है तो वगैरह. ठीक है, तो दैट अकाउंट आई विल बी यूजिंग इन क्लास वेन एवर आई यूज़ द सेम, एंड यू कैन एट द सेम टाइम टेक अ डिसीजन ऑफ ओपनिंग एन अकाउंट विद ज़रोदा. ठीक है ना, ओके. उसके अलावा वेन वी इनरोल इन टू सी एम टी प्रोग्राम, एनीबडी ओवर हियर हैज़ ऑलरेडी इनरोल्ड सी एम टी इंस्टीट्यूट के साथ, आपने कर लिया, आपने कर लिया, दो जन ने इनरोल करा लिया, यू ऑल हैव रजिस्टर्ड इन अर्ली रजिस्ट्रेशन, $275 है ना, $275 क्या, हाँ ओवरऑल 850, मतलब वो जो चेंज होता है वो वाला 275. और when you register you will find when you research further that uske andar you will get access to a charting software which is a world class software. theek hai, to kabhi kabhi apne wo bhi access kar lenge, theek hai, with the help of the id of one of you, okay, so that we can access the same. but ek bar apne, because apne ko to interest indian markets mein aur indian stocks wagera mein aayega na, to therefore zerodha ko bahut zyada use karenge. zerodha mein commodity terminal bhi hai, to apni classes agar sham ko ho rahi hai at least commodity ke sath we can do real time, there is no problem at all. theek hai, to we don't have to necessarily have our classes during the equity hours. theek hai, commodity is very much functional. theek hai, to ab to syllabus wise jo hai yahan pe jo section 1 diya hua, dekho chart development and analysis, ye chart development and analysis level 1 ka 50% hai. यू मस्ट बी नोइंग अप्रैल में L1 का एग्जाम है, अक्टूबर में Level 2 एंड अप्रैल में Level 3. ठीक है, इफ़ वन डेडिकेट्स फुली तो इन दैट केस ऑलमोस्ट वी आर स्टैंडिंग इन January, तो ऑलमोस्ट आपका एक सवा साल में CMT इज़ कम्प्लीट. एंड वेन इट इज़ कम्प्लीट, इसका मतलब क्या, वो तो लकी ड्रॉ वाइज कम्प्लीट होगा नहीं, वो तो पढ़ के ही कम्प्लीट होगा, प्रिपेयर करके कम्प्लीट होगा. तो इन दैट केस यू आर एलिजिबल टू ट्रेड लॉजिकली एंड टू अर्न. You are also eligible to be employed by brokerage houses, by financial institutions as a technical analyst. Dono cheez possible hai. Aapko self trading karna hai, wohi possible hai. Aapko job lena hai, wohi possible hai. Agar aapke paas CMT designation aa gaya to, it is the most respected designation in technical on this universe. Theek hai, there might be others, but there's nothing more except more respectable than this. Theek hai, to the member group that we have in CMT, the type of Facebook groups that we have, उस पर जितना ज़्यादा market talk होता है कि अभी तुमने group join कर लिया, तो एक बार शर्म से निकल जाओगे. ठीक है ना, because you will feel that तुम कुछ contribute नहीं कर पा रहे हो ना उनके talks में, तो you will feel the need that yes I need to really gear up so that I can also contribute and give my opinions as to what's going to happen, what's not going to happen. ठीक है, तो that all that will perhaps take our Level 1, उसके बाद जाके you will become very active in those groups. yes, you're saying something. No, work experience requirement is not there. Okay, straight away designation is there. Okay, because most CMT people are not working. Most CMT people are trading for themselves. तो यहाँ पे work experience कैसा हो सकता है? You understanding? मैं suppose 2 साल से trade कर रहा हूँ, या मैं अभी से trade कर रहा हूँ, तो मैं work experience किसका दिखाऊँगा? I'm eligible. There is no issue at all. और CFA, CA वगैरह में वो सब है, because वहाँ पे तो आपको कहीं जाके ही research दिखाना पड़ेगा ना वैसे. और वैसे वहाँ पे भी अलाउड होता है कि आप दिखा सकते हैं खुद का इन्वेस्टमेंट करते हो, बट जनरली टेक्निकल तो खुद से ही किया जाता है. देयर आर सो मेनी पीपल हु डू सेल्फ ट्रेडिंग. ठीक है ना, ओके. सो लेट्स कम टू द फर्स्ट चैप्टर. द फर्स्ट चैप्टर इज ऑन द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ टेक्निकल एनालिसिस डैश द ट्रेंड. दिख रहा है आपको, ट्रेंड के ऊपर फर्स्ट चैप्टर है. तो मैं चैप्टर को कमांड करूंगा, फॉलो नहीं करूंगा. आई डोंट teach that way. कोई स्लाइड को देख के या बुक देख के इट्स नॉट पॉसिबल फॉर मी टू टीच एट ऑल. तो आई विल कमांड नॉट फॉलो, बट एट द सेम टाइम सिंस मैं डिक्टेट नहीं कर रहा हूँ, तो बीच बीच में अपने बुक को रेफर करते रहेंगे कि जो मैंने पार्ट बोला वो कहाँ पे है, कहाँ लोकेटेड है, और बाई चांस ऑथर ने कोई बहुत बढ़िया लाइन्स यूज़ किया है क्या, तो उसको परहैप्स थीमेटिक लाइन बोल के अंडरलाइन कर लें. यू आर एक्सपेक्टेड दैट आप विदाउट एनी डिले इस चैप्टर को घर पे करोगे. ठीक है, तो उसके अलावा जो जो मैंने बोला है बाई चांस उससे जो भी इंटरेस्ट आया
उस इंटरेस्ट से और गूगल फूगल को यूट्यूब वीडियो देखना, ट्रेंड पढ़ना, ओके किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू, देर सो मेनी वीडियोज ऑन टेक्निकल, वो सारा करोगे तो उसको बोलते हैं पैशन, ठीक है? तो ऑटोमेटिक इंटरेस्ट, बिकॉज अभी फर्स्ट क्लास पे कोई बहुत मेजर चीज तो होने वाला है नहीं, ठीक है ना? ओके, हैव अ लुक एट दिस. If you look at this chart, then these are called peaks. And the downward pivots are called troughs. So we find that the peaks and the troughs are rising. जो ये peak था इसके ऊपर higher high, higher high, higher high. और जब react कर रहा है stock तो भी higher low, higher low. This is obviously the definition of what? Uptrend. Nobody needs to focus. I think uptrend. ठीक है? तो ये uptrend चल रहा है, आपको दिख रहा है? ये uptrend में ये जो peaks, ये जो troughs है, वो troughs को अगर join कर दें, if we join the troughs, in that case, this is called an uptrend line. What is this called? Uptrend line. Uptrend line. Just to more logically show the uptrend. Kash. काश जब ये अप ट्रेंड चालू हुआ, सपोज यहाँ चालू हुआ, इसके पहले डाउन ट्रेंड चल रहा था, सपोज इसके पहले डाउन ट्रेंड चल रहा था, यू अंडरस्टैंडिंग? दिस डाउन ट्रेंड वॉज गोइंग ऑन एंड देन देर वॉज सम पैटर्न ओवर हियर फॉर्म्ड, ओके, एंड देन द अप ट्रेंड स्टार्टेड. तो देर वॉज अ डाउन ट्रेंड गोइंग ऑन, एक डाउन ट्रेंड चल रहा था और उसके बाद ये अप ट्रेंड चालू हुआ है. काश अपने को यहाँ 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 मेरा जहाँ हैंड सिंबल है इधर कहीं पता चल जाता, इधर ही पता चलता तो ओके है कि सर अप ट्रेंड चालू हो गया है, और अपने यहाँ पे स्टॉक को बाई कर लेते, और उसके बाद जब ये अप ट्रेंड खत्म होगा, बिकॉज खत्म तो होगा ही, व्हेन द अप ट्रेंड इज गोइंग टू एंड, ओके, तो काश अपने को यहाँ कहीं पे पता चल जाता कि सर अप ट्रेंड खत्म हो गया है, ठीक है, तो अपने वहां पे निकल जाते, वी कुड हैव लेफ्ट द ट्रेड ओवर देयर, आज पीछे ही पीछे, बिकॉज वो कैमरा का ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, ठीक है? तो वी कुड हैव लेफ्ट द ट्रेड ओवर देयर, वी कुड हैव लेफ्ट द ट्रेड ओवर देयर एंड एग्जिटेड. देयर कुड नथिंग बी बेटर देन दिस. ट्रेंड चालू होते ही अपने को पता चल जाए अपने संवार हो गए, और ट्रेंड जब फिनिश होने वाला है या फिनिश जस्ट हो जाए उसी समय पता चल जाए कि फिनिश हो गए और अपने वहां पे एग्जिट कर दिए. तो यू बॉट समवेयर ओवर हियर, यू सोल्ड समवेयर ओवर हियर, यू मेक अ प्रॉफिट, एज सिंपल एज दैट. हाउएवर द प्रॉब्लम इज दैट ये जो मैंने ये जो वर्टिकल लाइंस ऐसे बनाया ना, स्ट्रेट लाइंस, यहां पे ये लाइंस ऐसा थोड़ी होगा रियल लाइफ में, तो ये लाइंस में भी तो ऐसे होगा ना. आर यू अंडरस्टैंडिंग? लाइक दिस और ज्यादा वॉलेटाइल होगा. तो इसका मतलब अगर अपने जूम करें मैं ये बोलना चाह रहा हूं ना, इसके अंदर भी ये वाला जो पार्ट था, ठीक से ध्यान देना, हैव अ लुक एट दिस, दिख रहे? दिख रहे? तो ये अंदर में भी तो ट्रेंड बन रहा था, सही रहा? दिस वॉज ऑल्सो एन अप ट्रेंड गोइंग ऑन, ट्रेंड के अंदर ट्रेंड, और उसके अंदर भी अगर जूम करते पर आप, देन मैंने ब्लू को ऐसे बनाया है, ब्लू को और एग्जैक्ट बनाऊ, उसके अंदर भी ट्रेंड है. तो देर आर ट्रेंड्स एट वेरियस लेंथ. देर इज अ प्राइमरी ट्रेंड विच स्पैन्स ओवर मंथ्स एंड ईयर्स. There is an intermediate trend which spans over weeks to months. There is a short-term trend which spans over days. And there is an intraday trend which spans over minutes and hours. हर एक मिनट घंटे में ट्रेंड बन रहा है, दिनों में ट्रेंड बन रहा है, वीक्स में ट्रेंड बन रहा है, मंथ्स में ट्रेंड बन रहा है, ईयर्स में ट्रेंड बन रहा है, अलग अलग टाइम हॉराइजन में ट्रेंड बन रहा है. अगर अपने ऐसे हैं कि अपने को ट्रेडिंग में ही लगाव है, अपने को और कोई काम नहीं है,
और अपने ट्रेडिंग करना चाह रहे हैं इंट्राडे, तो परहैप्स यू विल बी इंटरेस्टेड इन द इंट्राडे ट्रेंड। बट अगर ऐसा है कि तुम्हारा दिन में काम ऐसा है, फॉर एग्जांपल मेरा क्लासेस वगैरह है और बीच बीच में ऑफ होता है, मतलब एक क्लास एंड होता है मेरे को टाइम मिलता है, एक क्लास एंड होता है मेरे को टाइम मिलता है, तो मैं चेक कर पाता हूँ मार्केट को, तो मेरे को डे ट्रेडिंग करना माने डेज के बेस पे चलेगा, मेरे को इंट्राडे नहीं करना है, ठीक है। तो इट्स ओके इफ आई डू इट एट द एंड ऑफ द डे 3:15 बजे कुछ देखता हूँ मार्केट को, फिर नेक्स्ट डे करता हूँ वगैरह चलेगा, या फिर मैं पूरे वीक ऑक्यूपाइड हूँ, सैटरडे संडे मेरे को टाइम मिलता है मार्केट को देखने का, तो परहैप्स आई लुक एट द वीकली वन और द मंथली वन। तो वन हैज टू सूट ट्रेडिंग स्टाइल बेस्ड ऑन वंस लाइफ स्टाइल ना, वंस ऑक्यूपेशन, वॉट सूट्स यू। यू कैन नॉट जंप ऑन टू इंट्राडे ट्रेडिंग, ठीक है। जैसे मेरा 11:15 बजे क्लास खत्म हुआ, हाँ अभी भाई क्यों, ओ स्टॉक वेट कर रहा था मेरा क्लास खत्म होने के लिए कि हाँ क्लास खत्म होगा तुम बोलेगा भाई तभी तो हम बढ़ेंगे ना, स्टूपिडिटी का हाइट्स करने से फायदा नहीं है। तो इन दैट केस वन हैज टू अंडरस्टैंड कि भाई क्या कर रहे हैं अपने, अपने क्लास खत्म हुआ अभी टाइम है तो भाई कर रहे हैं, ये कोई तरीका हुआ। तो वन हैज टू सूट इट स्टाइल। तो ट्रेंड अलग अलग टाइम इंटरवल में बनता है, मैंने क्या क्या नाम लिया, प्राइमरी, इंटरमीडिएट, शॉर्ट टर्म, इंट्राडे, प्राइमरी, इंटरमीडिएट, शॉर्ट टर्म, इंट्राडे। एक बार कम टू दिस पेज ओवर हियर, पेज नंबर आपको बुक मिले एक बार शेयर कर लीजिए वहां से। पेज नंबर सेवन में आइए, पेज नंबर सेवन में बीच में एक पॉइंट है ना, व्हाट अदर अजम्पशंस डू टेक्निकल एनालिसिस मेक। देखा आपको वह अजम्पशन के पहले वाला पैराग्राफ, वह अजम्पशन के पहले वाला पैराग्राफ, एंड यू विल फाइंड ओवर देयर देयर आर प्राइमरी ट्रेंड, देखा उस पैराग्राफ में, सेकेंडरी और इंटरमीडिएट ट्रेंड मेजर्ड इन वीक्स और मंथ्स, शॉर्ट टर्म ट्रेंड मेजर्ड इन डेज, एंड इंट्राडे ट्रेंड मेजर्ड इन मिनट्स और आवर्स। करेक्ट, वो आपको दिख गया। तो फॉर आइडेंटिफिकेशन पर्पसेस से लेके जो मेजर्ड इन आवर्स लिखा हुआ था, यू कैन ब्रैकेट दैट ऑफ, वो पार्ट को आप ब्रैकेट में डाल सकते हो, बिकॉज चार तरह का ट्रेंड वहाँ पे लिखा हुआ है, प्राइमरी, इंटरमीडिएट, शॉर्ट टर्म एंड इंट्राडे। कोई रश का बात नहीं है, यू कैन रीड इट नाइसली, आपको दिख गया होगा आई एम श्योर, ठीक है। तो वो पार्ट को आप हाईलाइट या जो भी है मार्किंग कर सकते हो, ठीक है। तो ट्रेंड्स डिफरेंट लेंथ्स का होता है, ट्रेंड्स डिफरेंट लेंथ्स का, ठीक है। उसके बगल में जो लेफ्ट स्पेस है ना, मार्जिन है जरा सा, वहां लिख दो ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स, ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स, जो लेफ्ट मार्जिन है, ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स, ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनना प्लीज, ट्रेंड्स आर फ्रैक्टल इन नेचर, व्हाट आर दे, फ्रैक्टल इन नेचर, फ्रैक्टल इज एनीथिंग व्हिच ऑकर्स इन डिफरेंट लेंथ्स ऑफ टाइम बट मेंटेन्स द सेम प्रॉपर्टी। मतलब वेदर इट्स ईयरली ट्रेंड और इट्स आवरली ट्रेंड, जो उसका प्रॉपर्टीज है वो वैसा ही है, यानी जो टूल्स है टू स्टडी अ ट्रेंड विल नॉट चेंज वेदर वी आर डूइंग मंथली ट्रेडिंग और मिनट ट्रेडिंग और वीकली ट्रेडिंग। दैट्स गुड न्यूज और बैड न्यूज, गुड, अच्छा है, माता बच्ची नहीं है, ठीक है। तो सो द कैरेक्टरिस्टिक्स, द फीचर्स ऑफ द ट्रेंड आर द सेम नो मैटर विच लेंथ ट्रेंड आर वी स्टडिंग, फ्रैक्टल इन नेचर, व्हाट इन नेचर, फ्रैक्टल। प्लीज कम टू पेज नंबर 'Towards the end, कहीं पे फ्रैक्टल वर्ड आपको दिखेगा, खोजना। पेज नंबर 10 में क्या, और कंक्लूजन में लिखा हुआ है पैटर्न्स ऑफ फ्रैक्टल, पैटर्न्स ऑफ फ्रैक्टल, ठीक है। वो तो पैटर्न्स के बारे में लिखा हुआ है, पर मैंने भी ट्रेंड के बारे में बोला, पैटर्न्स के बारे में तो कमेंट ही नहीं किया हूं मैं, ठीक है। बट फ्रैक्टल वर्ड तो दिखा, ट्रेंड्स आर ऑल्सो फ्रैक्टल, कहीं मिला क्या। पेज नंबर 8, लास्ट टू लाइन्स, टेक्निकल एनालिस्ट ऑल्सो बिलीव दैट लाइक ट्रेंड लाइन्स दीज पैटर्न्स, वन सेकेंड, पैटर्न्स के बारे में बोल रहे हो, पैटर्न्स के बारे में ना, एक मिनट, शुरू में आते एक बार,
हाँ जस्ट वन, हाँ जस्ट वन सेकेंड, एक मिनट मैं और प्रॉपरली दिखा देता हूँ। पेज नंबर वन में आ जाओ ना प्लीज, पेज नंबर वन। ओके डोंट माइंड दिस स्कैनिंग एंड स्काउटिंग, इट विल गो ऑन इन आवर क्लासेस, ठीक है। तो पेज नंबर वन में जो टेक्निकल एनालिसिस बेस्ड ऑन वन मेजर अजम्पशन, फ्रीली ट्रेडेड मार्केट प्राइस इन जनरल ट्रैवल एंड ट्रेंड्स, बोल्ड में दिया हुआ है ना। हाँ उसके बाद जो थर्ड पैरा का फर्स्ट लाइन है, थर्ड पैरा फर्स्ट लाइन, ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स टेंड टू हैव द सेम कैरेक्टरिस्टिक्स, प्लीज अंडरलाइन दैट, ट्रेंड्स ऑफ डिफरेंट लेंथ्स टेंड टू हैव द सेम कैरेक्टरिस्टिक्स। और वो जो अंडरलाइन किया उसके ऊपर एरो देकर लिख दो, फ्रैक्टल इन नेचर, उसके ऊपर फ्रैक्टल इन नेचर, फ्रैक्टल इन नेचर, फ्रैक्टल इन नेचर, ठीक है। नाउ लीव द बुक, ओके पे अटेंशन टू मी। सो आई वाज सेइंग, काश एक ट्रेंड का शुरुआत में अपने उसको आइडेंटिफाई कर पाए और पोजीशन ले लें, पोजीशन मतलब मैं मान रहा हूँ अप ट्रेंड है, काश बाई कर ले, और उसके बाद ट्रेंड जो है ना वो तुरंत एंड नहीं होता, इट कंटिन्यूज, बट इट डेफिनेटली एंड्स। जब वो एंड हो उसके पहले ही या उसके जस्ट बाद, बहुत ज़्यादा बाद नहीं, उसके जस्ट बाद अपने को पता चल जाए ऐसा एग्जॉस्ट हो गया है और वहाँ पर सेल कर दे। द होल कोर्स ऑफ टेक्निकल इज डिजाइंड टू टीच हाउ डू यू आइडेंटिफाई दिस। ट्रेंड चालू हो गया कैसे पता चले, ट्रेंड एंड होने वाला या एंड हो गया कैसे पता चले, यानी कि इट इज़ नॉट एन ईजी एक्सरसाइज। पूरा दुनिया, वर्ल्ड, मिलियन बिलियंस ऑफ पीपल, ट्रेडर्स, एनालिस्ट्स आर अप्लाइंग देयर ब्रेन जस्ट फॉर दिस पर्पस, आर यू अंडरस्टैंडिंग। सो दिस इज द कोर स्टडी ऑफ टेक्निकल। टेक्निकल स्टार्ट्स विथ टी, ट्रेंड स्टार्ट्स विथ टी। ये लोग बोलते हैं यू हैव टू मेक द ट्रेंड योर फ्रेंड, विच मीन्स लुक एट पेज नंबर टू। पेज नंबर टू में टूवर्ड्स द एंड लिखा हुआ है इन सम, देखा, इन सम द बेसिक स्ट्रैटेजी टू मेक मनी यूजिंग टेक्निकल मेथड्स। क्या तुमको टेक्निकल से पैसा कमाने का मन है? तो अगर कमाने का मन है तो आप तीन चीज को फॉलो करो। फर्स्ट चीज क्या लिखा है, द ट्रेंड इज योर फ्रेंड, प्ले द ट्रेंड, राइड द ट्रेंड। यानी अप ट्रेंड में बाई करना है कि सेल करना है? बाय। डाउन ट्रेंड में क्या करना है? सेल। बेवकूफी किसको बोलते हैं देखना, ये अप ट्रेंड है और इसमें तुम ये बोलेगा कि सर मेरे को तो लग रहा है यहां पे सेल करना चाहिए, क्यों? बिकॉज ये गिरेगा तो यहां पे बाई कर लेंगे। वैसे मैथमेटिकली तुमने सही बोला है, वो इधर सेल करेगा तो नीचे बाई कर सकते हैं ना, फायदा हो गया। तो यार तेरे को ये कमाने का चिंता नहीं है, तो वो चिंदी वाला कमाएगा, समझ गया? मतलब वो जो दिख रहा है उसके अगेंस्ट में जाके तुमको वही कमाना है, दैट्स वेरी वेरी रॉन्ग। इसको बोलते एकदम गलत चीज। वो मेंटालिटी शुड बी शंड। अपने को ट्रेंड के फेवर में ट्रेड करेंगे तो प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग इज ऑलवेज हायर, ठीक है। तो ये तो क्या होना चाहिए कि आपका वापस से एंट्री पॉइंट होना चाहिए। अगर एक अप ट्रेंड में मार्केट थोड़ा गिरा, यहां पे देयर शुड बी एन एंट्री पॉइंट कि चल और बाई कर लें, क्या कर लें, और बाई कर लें, ठीक है। तो एंड इफ एट ऑल यू फील दैट सर ये थोड़ा सब्सटैंशियल फॉल है, यहां पे प्रॉफिट बुकिंग किया जा सकता है। मैं जो शुरू में बोल रहा था ना, अपने फ्राइडे को 3:15 बजे एल्गो को ग्रीन सिग्नल दिए, एल्गो चुना स्टॉक्स, कौन सा चुनना है जिनमें जोर का तेजी है, चुन लिया, 25 स्टॉक का पोर्टफोलियो बन गया। नेक्स्ट वीक के एंड में एल्गो फिर से चार्ट देख रहा उनका, और बाजार में और भी स्टॉक का चार्ट देख रहा है, तो उन स्टॉक के चार्ट के मुकाबले उसको दूसरे स्टॉक का चार्ट बढ़िया दिख गया। उसको क्या दिखा, एक स्टॉक जो अपने पास है उसका चार्ट यहां पे कहीं है और दूसरा स्टॉक जो है उसका चार्ट अप ट्रेंड में और ऊपर की तरफ जा रहा है, तो इन दैट केस वहां पे वो थोड़ा सा शिफ्ट कर सकते हैं पैसे को, ठीक है। तो स्लाइटली शिफ्ट कर सकते हैं, बट अप ट्रेंड में बेचेंगे तो नहीं, अप ट्रेंड में बेचने का चीज तो नहीं सिखाएंगे। वी विल नॉट सेल इन एन अप ट्रेंड, वी विल नॉट बाय इन एन अप ट्रेंड। वी मे सेल वॉट वी आर होल्डिंग इन एन अप ट्रेंड, वी मे वॉट वी आर होल्डिंग वी मे सेल अगर कमजोरी दिखा ट्रेंड में, ठीक है। तो बट एटलीस्ट वी विल नॉट चला के सेल, शॉर्ट सेल नहीं करेंगे, समझ गया? आई थिंक सेलिंग और शॉर्ट सेलिंग क्लियर है। सेलिंग का मतलब है जो मैंने बाई कर रखा है वो बेचना, और शॉर्ट सेलिंग का मतलब है जो मेरे पास है ही नहीं वो किसी से लेके बेचना जिससे नीचे दाम गिर जाए और खरीदना। यू आर नॉट एडवाइजिंग दैट, ठीक है। तो एनी वेज शॉर्ट सेलिंग इज
ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल एट रिटेल लेवल, पॉसिबल तो है बट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल बोला, शॉर्ट करने के लिए तो आपको फ्यूचर्स या ऑप्शन का सहारा लेना पड़ेगा, बिकॉज शॉर्ट सेलिंग थियोरेटिकली पॉसिबल है, प्रैक्टिकली बहुत जमीला है. ब्रोकर्स लोग रिटेल क्लाइंट्स के लिए स्टॉक लेंडिंग बोरिंग स्कीम का फॉर्म साइन नहीं करते हैं, ठीक है, दे डोंट एंटरटेन सो मच ऑफ जमीला फॉर द रिटेल क्लाइंट, ठीक है ना.